नमस्कार दोस्तों, आज हम करने वाले हैं 4 इंची सबवूफर का साउंड टेस्ट। जो कि पहले हम इसको देख लेते हैं अच्छे तरीके से। ये देखिए, आप देख सकते हैं इसका क्वालिटी और इसका बिल्ड क्वालिटी। देखिए चारों तरफ अच्छे से ग्लू लगा हुआ है। तो हम सबसे पहले इसमें कनेक्शन कर लेंगे। तो चलिए हम इसका कनेक्शन कर लेते हैं। तो इसका कनेक्शन हमने कर लिया है। ये देखिए, प्लस को प्लस में और माइनस को माइनस में। और ये हमारा जो घर पे बनाया हुआ एम्पलीफायर है 4440 का है। तो इसी से हम इसका साउंड टेस्ट करेंगे। तो चलिए इसको हम प्ले करेंगे। एनसीएस का सॉन्ग हम इसमें प्ले करेंगे। तो हमने इसको प्ले कर दिया और वॉल्यूम इसका मोबाइल से फुल कर लेंगे और थोड़ा सा इधर से वॉल्यूम इसको खोलेंगे। तो देखिए इस प्रकार से